कबीरवाला के नवाही इलाके बाटियावाला में दरियाए रावी ने रेलवे ट्रैक को अपनी लपेट में ले लिया है। रेलवे सेक्शन को खानेवाल से शोरकोट तक आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है। हमारे नुमाइंदे ओवैस हयात इस वक्त रेलवे ब्रिज पर मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। ओवैस, बताइएगा कि क्या सूरत हाल है और क्या इससे रेलवे की जो आमदरफ्त है वो तो मुतासर नहीं हुई? हाँ जी, बिल्कुल। कबीरवाला में दरियाए रावी हेड सदनाई के मकाम पर पानी की सतह मुसलसल जो है वो बढ़ती जा रही है और सैलाबी सूरत की जो कैफियत है वो भी खतरनाक हद तक शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। और मैं इस वक्त मौजूद हूँ बाटियावाला रेलवे ट्रैक के ऊपर। यहाँ पर भी सैलाबी पानी ने दीगर देहातों को जो लपेट में लिया हुआ था, उसके साथ साथ इस ब्रिज को भी आज अपने लपेट में ले लिया, जिसकी वजह से रेलवे हुकाम ने खानेवाल और शोरकोट सेक्शन की तमाम जो ट्रेनें हैं उसको आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया है। माइसपुरा का जो बंद था उसे ब्रीच भी किया गया, लेकिन फिर भी यहाँ पर पानी की जो मकदार है उसमें कोई कमी नहीं आ सकी। और रेलवे काम की जानब से भी जो आर्जी ट्रेनें मुअत्तल की गई हैं, उनमें से आज आखिरी जो ट्रेन थी वो हजारा एक्सप्रेस जो ट्रेन है बस वो यहाँ से गुजरी थी। उसके बाद अभी तक कोई ट्रेन नहीं गुजरी। और जब तक ये पानी की सतह में कमी नहीं होगी, रेलवे हुकाम की जानब से बताया जा रहा है कि तब तक ट्रेनों की जो आमदोरफ्त है वो बहाल नहीं की जाएगी। जी। रहीम यार खान